दोस्तों, यह मुन्ना अपने घर से स्कूल जा रहा था। तभी रास्ते में एक आइसक्रीम वाला आता है और आइसक्रीम वाला उस आइसक्रीम में जहर मिला देता है और वह आइसक्रीम मुन्ना को दे देता है। मुन्ना खुशी से आइसक्रीम लेकर स्कूल चल देता है और आइसक्रीम खाने लगता है। कुछ देर बाद क्लास में उसका जोर से पेट दर्द करने लगता है और वह क्लास में जोर से उल्टी कर देता है। मुन्ना उल्टी करता हुआ स्कूल से बाहर बाथरूम में आता है और जोर से रोने लगता है। बाद में स्कूल की प्रिंसिपल जल्दी से एम्बुलेंस बुलाती है और मुन्ना को हॉस्पिटल पहुंचाती है। बाद में उसे आइसक्रीम वाले के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपने माता पिता से प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, मुन्ना ठीक होने के बाद आइसक्रीम वाले को गिरफ्तार करवा देता है।